ऑलराइट गाइस, कुल मिलाकर आ चुके हैं दूसरे गेम प्ले के साथ वापस। और भाई आज का गेम प्ले इतना खतरनाक होने वाला है क्योंकि बैक टू बैक इवेंट की फाइट होने वाली है। क्योंकि भैया नीचे तो हम मार नहीं पाते, तो इसलिए तुम इवेंट की फाइट देखो। वैसे 2-3 फाइट हैं लास्ट में नीचे की, बट उससे पहले तुम ये सीन चेक करो। और जिस दिन मैंने ये सारे गेम प्ले रिकॉर्ड किए थे, एक दिन में ही रिकॉर्ड किए थे, और उस दिन मेरा वाईफाई ठीक से वर्क नहीं कर रहा था। जैसे कि तुम देख सकते हो अभी भी मेरी पिंग कितनी हाई है इस मैच के अंदर। तो इसलिए ऑलमोस्ट गेम प्ले सारे इवेंट के देखने को मिलेंगे तुमको। बट तुम टेंशन मत लो बिल्कुल भी, ये बहुत खतरनाक गेम प्ले होने वाला है। Marked a location. Watch out. इंतजार हूँ। ऑलराइट गाइस, जैसे कि मैंने तुम लोगों को शुरू में ही बताया था कि 1-2 फाइट तुमको देखने को मिलेगी, बट ये भाई बहुत इंटेंस फाइट होने वाली है। इसको मार तो ये डैमेज बहुत है। Vehicle is smoking. अब ये वाली खतरनाक फाइट और देखो तुम, लेकिन भाई इसमें मेरा टीममेट ऐसी हरकत कर देता है कि तुम सोच भी नहीं सकते। बस देखो तुम। इसके अंदर एक Watch out. अब यहाँ पे ऑलमोस्ट मैं सबको खत्म करने वाला होता हूँ नेड करने के बाद, लेकिन मेरा टीममेट जब भी देखो कैसी हरकत करता है, जैसी नेड फेंकता हूँ मैं। ग्रेनेड फेंको। एंड अब सुनो क्या कहता है ग्रेनेड फटने के बाद। कंफर्म ऑर्डर लिंक कंफर्म करो तो मैं फंस जाऊं। अब मेरे को थोड़ी सी खुशी मिलने ही वाली थी, लेकिन तभी अचानक से मेरा टीममेट मैंने मार दिया उसको। अब जैसे कि तुम लोगों ने देखा लास्ट टाइम मेरे टीममेट ने मेरे साथ क्या हल किया, अब सेम ऐसी सिचुएशन में उसके साथ क्रिएट करने वाला हूँ। तुम देखते रहो बस। ओ हटा, ओए अरे ये तो कुछ भी नहीं है भाई, इसको पूरा मार। ऑलराइट गाइस, अब तुम्हारा भाई अकेला ही इन बंदों से फाइट करेगा। वैसे इन लोगों के पास रिकॉल होता है, मैं इनको रिकॉल दे दूंगा, बट तुम देखो फाइट में कितना मजा आएगा। अब पहले तो मैं ये सोचता हूँ कि स्क्वाड हाउस पे सिर्फ 2 ही बंदे आए थे, लेकिन तभी Help. Help. भाई चुपचाप ही फिल्म बना देता है तो मेरी टीममेट से। एंड ये फायदा होता है इवेंट पे सबसे पहले कूदने का। भाई तुम किल्स देखना कितने लेता हूँ मैं यहाँ से। एक तरफा मारूंगा सबको घुमा घुमा के, देखते रहो। Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. देख रहे हो भाई, जो भी आ रहा सब में थप्पड़ पड़ रहे हैं एक तरफ से। एंड भाई साहब तुम एक बार ये वाली फाइट देख लो, एंड तुमको सच में लास्ट में तो समझ में भी नहीं आएगा क्या हो गया। मेरे पास अब जैसे इस बंदे को सिक्योर करता हूँ उसके बाद देखना क्या होता है मेरे साथ।
भाई मैं प्री फायर दे के भी घुसा, उसके बाद भी कुछ फायदा नहीं हुआ, उस बंदे ने बैठे बैठे मेरे को मार दिया। खैर अब तुम ये वाली फाइट देखो, 1 HP पे शॉटगन से मारता हूँ सबको। Watch out! Watch out! एक और Marked a location. पीछे बंदा। अरे जल्दी हाथ लगाओ। अब इस टीम का एक बंदा और होता तो उसकी भी फिल्म बनाते हैं, देखो। खैर इस पूरी स्क्वाड को तो मैंने शॉटगन से निपटा दिया, रिवेंज भी अपना पूरा ले लिया, लेकिन यहाँ पे एक बंदा कैंप कर रहा होता तो उसको देखना नीड से कैसा मारता हूँ। ये बात बेचारों को पता भी नहीं चला होगा। जो भी है 2 नंबर। अब तुम लोग एक और खतरनाक सी फाइट देखो जो इवेंट की होने वाली है। अब यहाँ पे जिन बंदों को मारने वाला हूँ भाई वो तो शॉक्ड हो जाएंगे, लिटरली वो मेरे को एक गोली तक टच नहीं कर पाते, जबकि उनके पास P90 तक होती है। तुम देखो जरा। अब इसे फिनिश कर रहा ही होता हूँ तभी इसका नीचे एक टीममेट होता है, वो कैंप कर रहा होता है, उसको देखो कैसे मारते हैं। भाई ये पूरी स्क्वाड एक गोली तक टच नहीं कर पाई मेरे। अब ऐसी तुम ये वाली फाइट चेक करो भाई, इसमें तो मैं UMP का ऐसा धमाल दिखाता हूँ, इतने बंदे मारता हूँ, बस तुम देखते रहो। वैसे ये बात तो है, तुम्हारा भाई बदला हैंड टू हैंड लेता है। अब यहाँ पे जो फाइट होने वाली है भाई वो भी बहुत तगड़ी होने वाली है, बस तुम देखते रहो, मजा आ जाएगा। Watch out! अब नीचे 2-3 बंदे बैठे हुए होते हैं जो कि मेरे टीममेट को खा जाते हैं। अब इन्हें मैं खा जाऊंगा कुछ देर में। एक गया, एक बचा। अब यहाँ पे बेचारे 2 बंदों के साथ ऐसा स्कैम होने वाला है भाई, इन्होंने सोचा भी नहीं होगा, तुम देखो बस। अब यहाँ पे जैसे इन बंदों की फिल्म बनाता हूँ तभी इनके टीममेट्स भी आते हैं, तो उनसे ही फाइट होती है, ये भी देखो। अब भाई यहाँ पे पता नहीं मैं कैसे बच जाता हूँ, लेकिन ज़्यादा देर के लिए नहीं। अब 1 HP तो मैं बचा ही था, तो और कहाँ से मार पाता मैं उसको। खैर यहाँ पे स्क्वाड हाउस पे 2 टीम के बीच में फाइट चल रही होती है, तभी आ जाते हैं यश शर्मा जी। अब तुम देखना कैसे ग्रेनेड जाएगा। हवा खराब होने लगी तो बताना।
अजी हमारी हवा खराब हो रही है, हमने स्क्वाड खराब कर दी पूरी। अरे अब बढ़ते हैं अपनी लास्ट फाइट की तरफ, जो कि तुम देख के खुद ही समझ जाओगे कि मेरा लक कैसा चल रहा है आजकल। तो देखो बस ये वाली फाइट। Open door. थोड़ा मारो। क्या बोले? और एक बंदे की तरफ। देख रहे हो भाई, लास्ट गोली ही चूक जाती है। तो बस इतना ही था आज की गेम प्ले वीडियो के लिए। सब्सक्राइब करके जाना। करे साडे लेवल ते नी हार दी है।